दोस्तों आज की शुरुआत कुछ अलग थी। बाइक स्टार्ट करी और निकल पड़े एक तगड़ी राइड पर। रास्ते में हो गई कार ड्राइवर से एक तगड़ी फाइट। तो आगे देखिए क्या होता है इसका अंजाम। लेकिन कहानी यहीं ख़त्म नहीं हुई। फाइट के बाद निकल पड़े गढ़ गणेश जी की ओर, जहाँ कुछ और खास होने वाला है। पूरा व्लॉग आ रहा है रविवार को, तो क्या आप तैयार हैं? तो सब्सक्राइब करें मेरा यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबाना ना भूलें।